जिनको रात में गलत स्वप्न आते हैं, रात रात भर सो नहीं पाते, जिन्हें सांप बिच्छू कांतर दिखाई देती हैं, भूता प्रेता दिखाई देते हैं, कोई पूर्वज दिखाई देते हैं, पुरखे दिखाई देते हैं, तो अपनी चारपाई के पास एक लोटा पानी का भर के रखें और मस्तिष्क करें दक्षिण में और पाम करें उत्तर में, सो जाएं। ये दिक्कत नहीं होगी बिल्कुल भी। जो खुरुक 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 खर्राटे भरते हैं ना बहुत जोर जोर से, वह भी ये उपाय कर लें। मस्तिष्क रखें दक्षिण में और पाम रखें उत्तर में, पानी पी के सोएं, कुल्ला करके सोएं, ये बीमारी खत्म हो जाएगी।